हाय फ्रेंड्स, केपी रसोई घर पर आपका स्वागत है। मैं आपके साथ रेबिका कोटी। तो चलिए दोस्तों, आज आपको हम एक नई रेसिपी बताएंगे। भुने अदरक के इतने सारे फायदे होते हैं जो आप सोच भी नहीं सकते हैं। सर्दी के मौसम में भुनी हुई अदरक आपको बहुत फायदा पहुंचाएगी। बिल्कुल भी मिस ना करें इस वीडियो को, यह बहुत ही यूजफुल होने वाली है। आप भी इस नुस्खे को जरूर ट्राई करें और अगर आपको यह वीडियो यूजफुल लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो सबसे पहले हम यहाँ पर याद रख लेते हैं, जो कि पूरी तरह से कच्ची है, जो नॉर्मल है, खाने में खाते हैं, चाय में डालते हैं, वही अदरक लेनी है आपको। अदरक को हमें अच्छे से क्लीन करना होगा, तो इसके लिए पैन में पानी गर्म कर लेते हैं और अदरक डाल देते हैं। सिर्फ क्लीन करने से क्या होता है कि थोड़ी अदरक भी सॉफ्ट हो जाती है, तो वहाँ भी अच्छा होता है, ताकि हमें बाद में इसका आगे का प्रोसेस जो है वहाँ करने में भी आसानी हो जाती है। यहाँ थोड़ा सा पानी मैंने डाल दिया है कि अच्छे से डीप हो सके और जितनी भी इसके मिट्टी लगी है, गंदगी लगी हुई है, वह सारी इसमें से निकल जाए। अदरक के बीच में काफी मिट्टी होती है, काफी गंदगी होती है, तो अच्छे से आप इस तरह से निकाल दें। 1-2 मिनट के लिए ही आपको बॉईल करना है। इतने में यहाँ साफ भी हो जाती है और यहाँ जो मिट्टी है वहाँ भी निकल जाती है। आप चाहे तो गर्म पानी में भी छोड़ सकते हैं। तो अच्छे से मैंने इसे 1-2 मिनट के लिए बॉईल कर दिया। गैस को बंद कर देते हैं और इसे हम निकाल देते हैं बाहर निकाल देने के बाद नॉर्मल पानी डाल देते हैं ताकि ठंडी हो जाए, और इसे 1-2 बार और अच्छे से साफ कर लेते हैं ताकि थोड़ी मिट्टी रह गई तो वहाँ भी साफ हो जाए और बाद में इसका छिलका निकालने में भी आसानी हो जाती है। यहाँ देखिए, इसे हमने अच्छे से साफ कर दिया। इस तरह से करके साफ करें। सर्दी के मौसम में अदरक के बहुत सारे फायदे होते हैं और अदरक हमें किसी न किसी रूप से तो लेनी ही चाहिए। अब आपको क्या करना है, जो भी साफ की हुई अदरक आप इसे निकाल कर इसे टिश्यू पेपर पर रख दे, ताकि इसका जितना भी एक्सेस वाटर है वह सारा साफ हो जाए, पूरी तरह से अदरक सूख जाए। आप चाहे तो फैन के नीचे रख सकते हैं या इसे टिश्यू पेपर से पोंछ सकते हैं, ताकि सारा पानी इसका साफ हो जाए। पानी साफ करने के बाद इसे हमें रोस्ट करना है। डायरेक्टली हमेशा फ्लेम पर रोस्ट करेंगे तो गैस ऑन करके इस पर इस टाइम रख दिया है मैंने, और यहाँ अदरक रख देते हैं। अदरक को हमें अच्छे से रोस्ट करना है। यहाँ जो अदरक का हम नुस्खा बना रहे हैं, अगर आप याद रखो रोस्ट करके बनाएंगे तो ज्यादा अच्छा ही नुस्खा भी बनेगा और काफी कारगर रहेगा। तो इस तरह से आप रोस्ट करें। अदरक को हर तरफ से हमें रोस्ट करें, नुस्खा बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अच्छे से हमने हर तरफ से अदरक को रोस्ट कर लिया है और इस टाइम पर ना काफी अच्छी खुशबू आ रही है। ऐसा नहीं है क्या आपको जली हुई स्मेल आएगी, बल्कि अदरक की बहुत ही अच्छी खुशबू आ जाती है। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट होता है जो हमारे हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखता है, प्लस लंग्स से जुड़ी हुई जितनी भी डिजीज होती है उनमें भी बहुत फायदेमंद होती है। ज्यादा से ज्यादा कंज्यूम करनी चाहिए। हाई शुगर वालों के लिए भी काफी फायदेमंद होती है। अदरक को रोस्ट कर लिया है और अदरक के काफी सारे फायदे भी सुन लिए हैं। अब आपको उसका छिलका निकाल देना है। एकदम से नहीं निकाले, थोड़ा ठंडा हो जाने दे। उसके बाद जैसे ही ठंडा हो जाए आप इसका छिलका निकाल सकते हैं। आप चाहे तो चाकू की मदद से भी निकाल सकते हैं। छिलका हमने सारा निकाल दिया। अब अदरक को अच्छे से आपको धो लेना है ताकि जितना भी एक कालापन है साफ हो जाए। यहाँ देखिए, हमें अदरक को अच्छे से साफ कर दिए हैं, पूरी तरह से क्लीन कर दिए हैं। बेसिकली अदरक को कट कर लेना है छोटे छोटे पीसेस में। अदरक का हमें एकदम स्मूथ सा पेस्ट बनाना है। अगर आप डायरेक्टली पीसेंगे तो उसके छोटे छोटे चंक्स रह जाएंगे। इसके लिए आप इसे पहले छोटा छोटा कर ले ताकि बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट तैयार हो। ऐसा नहीं है कि उससे फिर टुकड़े दिखाई दे। अदरक को एकदम छोटे छोटे पीसेस काटने के बाद आपको इसे एकदम स्मूथ पीसना होगा। तो अदरक को ग्राइंडर जार में डाल दिया इसमें,
पानी भी डाल देते हैं ताकि हम इसे अच्छी तरह से पीस सके और ढक्कन को बंद कर देते हैं। पानी बहुत ज्यादा भी नहीं डाले हैं, नहीं तो यहाँ बहुत ज्यादा वाटर हो जाता है। यहाँ देखिए, यहाँ हमने इसे अच्छे से पीस दिया है। यहाँ देखिए बिल्कुल स्मूथ हो गया है। तब तक पीसना है जब तक स्मूथ नहीं हो जाता और चलते हुए चम्मच घुमाते हुए पीसे। सारा अदरक पेस्ट है जो एक पैन पर डाल देना है। गैस को अभी ऑन नहीं करे, इसको निकाल कर ट्रांसफर कर लेते हैं पैन पे। आप देख सकते हैं काफी सारा पेस्ट हमारा तैयार हो चुका है और बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट है। इसके बाद गुड़ ऐड कर देना है। 250 ग्राम मैंने अदरक ली थी और 250 ग्राम गुड़ भी लेना है। चाहे तो चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन चीनी उतने फायदेमंद नहीं होती है और गुड़ फायदेमंद भी होता है, प्लस सर्दियों में फायदा पहुंचाता है। तो इस तरीके से यहाँ बहुत हेल्दी ऑप्शन है इस अदरक के कंज्यूम करने का। गुड़ का इस्तेमाल करें और अगर अच्छे क्वालिटी का गुड़ है तो फिर भी और अच्छी बात है। गुड़ डालने के बाद इसको आपको लगातार मिक्स करना है और धीरे धीरे इस गुड़ मेल्ट हो जाएगा। एक ही स्टेज पर ये काफी पतला भी हो जाएगा। आप देख सकते हैं इस टाइम पर आपको इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ आपको इसी को लगातार पकाना है। चलते गैस को आप हल्का रख सकते हैं, एकदम हाई फ्लेम में नहीं करें, एकदम हाई फ्लेम में नहीं करें। अब आपको यहाँ घी डाल देना है। जब आपको काफी हद तक पक चुका है, छोटा चम्मच घी डाल देंगे, उसे क्या होगा और भी इकट्ठा होने लगेगा और चिपकना भी बंद हो जाएगा। और इस रेसिपी के लिए नॉन स्टिक पैन का ही यूज करें। और हमें फ्लेवर के लिए हल्दी डाल देते हैं। हल्दी के फायदे होते हैं, प्लस इसमें ब्लैक सॉल्ट यानी काला नमक और साथ ही डाल देते हैं जलजीरा पाउडर। जलजीरा पाउडर हमने इसलिए डाला है कि इसका फ्लेवर चटपटा आए। अच्छी तरह से हम इसे सारी चीजों को मिक्स कर दिया है और 1-2 मिनट के लिए और बस थोड़ी ही पकाना है। इसे पूरी तरह से तैयार हो गया है। आप इसे गरम गरम में बिल्कुल भी हाथ ना लगाए, काफी गरम है। इसे मैंने पैन पर ही छोड़ दिया क्योंकि ठंडा हो जाने देते। गैस को ऑफ कर देते हैं। इसे बाहर निकाल सकते हैं किसी प्लेट में ठंडा होने के लिए और ठंडा होने के बाद हाथों को हल्का सा घी लगाना है। इसके बाद इसके छोटे छोटे बॉल्स बना सकते हैं। मैंने हाथों को घी इसलिए लगाया है कि ताकि ये हाथों को नहीं चिपके। ये बहुत ही स्टिकी होता है तो काफी चिपकता है, तो इसलिए इस तरीके से आप छोटे छोटे बॉल्स बना सकते हैं और इसे भी और छोटा बना सकते हैं, लेकिन अब ज्यादा भी नहीं बनाए क्योंकि इसे कंज्यूम नहीं कर सकते हैं। तो इसे इसी तरह से हमने सारे अदरक के बॉल बना लेते हैं। यहाँ पर तैयार हो गया है और हम यहाँ पर शुगर लेते हैं। शुगर को बस हमने जार पर पीसा है। शुगर पाउडर को इसके ऊपर लगाना है। शुगर को इस बिल्कुल भी नहीं चिपकता और इसे स्टोर भी कर सकते हैं। जैसे कभी बाहर खरीदे इमली कैंडी की तरह, उन पर भी इस तरीके से लगा हुआ रहता है। अब आप इसे स्टोर कर सकते हैं और यहाँ 1 महीने तक भी खराब नहीं होगा। अगर आप इसका बॉल भी नहीं बना सकते हैं, चमन ब्रश की तरह खा सकते हैं, इसे स्टोर कर सकते हैं और बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक आप इसे जरूर ट्राई करें। वैसे भी वीडियो अच्छे लगे तो जरूर लाइक एंड शेयर करें। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप जरूर घर पर ट्राई करना ना भूलें। साथ ही इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट्स एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।